सोचो, एक सुबह उठो और सामने स्टेचू ऑफ लिबर्टी गिरा पड़ा हो। यह नज़ारा अमेरिका का नहीं बल्कि ब्राजील के दक्षिण हिस्से का है, जहां एक जोरदार तूफान आया, तेज हवा, आसमान में धूल और अचानक लिबर्टी स्टेचू जमीन पर गिर गई। यह स्टेचू अमेरिका वाली नहीं थी, लेकिन लोगों के लिए पहचान थी और शहर की शान थी। तूफान इतना ताकतवर था कि लोहे और सीमेंट का ढांचा भी टिक न सका। वीडियो देखकर लोग हैरान रह गए। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। कोई बोल रहा है नेचर का गुस्सा, कोई बोल रहा है वार्निंग साइन। उसी की बात यह रही कि इस हादसे में कोई घायल नहीं हुआ, सब सेफ रहे। लेकिन सवाल यह है कि क्या हम नेचर की ताकत को हल्के में ले रहे हैं?